we are going to discuss Ecalpha indica. So Ecalpha indica is a medicine which has a very good action on the respiratory system. So अगर हमें respiratory system के ये complaints देखने को मिलती है तो हम Ecalpha indica देंगे. तो इसके indications देखते हैं हम कि इसके क्या indications हैं. देखिए, सबसे पहला है इंडिकेशन हार्ड रेकिंग कफ. सो द कफ इज़ हार्ड एंड रेकिंग. रेकिंग का मतलब होता है पेन क्रिएट होगा, इतना इंटेंस पेन होगा पेशेंट को खांसते समय. ठीक है. देन द ब्लडी एक्सपेक्टोरेशन, मतलब उसके जो कफ है उसके साथ ब्लड आएगा, यानी कि हीमोपोटाइसिस होगा. देन आर्टीरियल हैमरेज, जो ब्लड है वो आर्टरी में हैमरेज हुआ है, उसकी वजह से ब्लड देखने को मिल रहा है. सो हमें पता है कि ऐसी कौन कौन सी कंडीशंस होती हैं जिनके अंदर ब्लडी एक्सपेक्टोरेशन होता है, जैसे कि टीबी होता है, ब्रोंकिएक्टासिस होता है और हीमोपोटाइसिस होता है. तो ये कंडीशंस किन किन डिजीज़ में आती है, तो उन डिजीज़ में हमें ये मेडिसिन काम आएगी. फिर क्या होगा कि नो फेब्राइल डिस्टर्बेंस मीनिंग कि अगर ये कफ हो रहा है पेशेंट को, रेस्पिरेटरी कंप्लेंट है, तो उसमें उसको कोई बुखार नहीं आ रहा है. ठीक है. दिस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि कोई फेब्राइल डिस्टर्बेंस अपने को देखने को नहीं मिलेगा. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ऑफ दिस मेडिसिन इज़ द कैरेक्टर ऑफ ब्लड. द कैरेक्टर ऑफ ब्लड इन द मॉर्निंग इट इज़ अ ब्राइट रेड प्रोफ्यूज एंड इन द आफ्टरनून इट इज़ डार्क क्लॉटेड. तो हमें ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो पता रहनी चाहिए कि मॉर्निंग में कफ का कैरेक्टर क्या है, आफ्टरनून में कफ का कैरेक्टर क्या है. मॉर्निंग इट इज़ अ ब्राइट रेड प्रोफ्यूज एंड आफ्टरनून इट इज़ अ डार्क क्लॉटेड. तो मैंने ये पहले ही बता दिया है कि क्लिनिकल कंडीशंस कौन कौन सी हैं. ब्रोंकिएक्टासिस है, कफ है, हीमोपोटाइसिस है और ट्यूबरक्लोसिस है. तो ये क्लिनिकल कंडीशंस हैं. तो हमें क्या होता है कि जब हम सिम्टम्स पढ़ते हैं तो क्लिनिकल कंडीशन अपने आप पता चल जाती है, क्योंकि हमें उसी से रिलेट करना होता है कि जिसमें ये चीज़ देखने को मिलेगी, वही बीमारी होगी पेशेंट को. तो अगर कोई भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके दिमाग में अराइज होता है मेडिसिन से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर सकते हैं. और कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक्स फॉर वॉचिंग.